मधेपुरा में विपक्षी दलों के द्वारा किया गया चप्पा चप्पा जाम। मोदी और नीतीश के खिलाफ जमकर किया गया नारेबाजी। बिहार बंद के समर्थन मधेपुरा के कॉलेज चौक, पुराना बस स्टैंड, कर्पूरी चौक में इंडिया गठबंधन के कार्यकर्ता और नेताओं के साथ प्रदर्शन कर रहे। ऐसे में शहर के विपक्षी दलों के द्वारा हर चौक चौराहे पर पूर्ण रूप से सड़क को जाम किया गया। वहीं विपक्षी दलों के कार्यकर्ता एनडीए सरकार के विरोध जमकर नारेबाजी की। सड़क जाम में ड्यूटी कर रहे महिला कांस्टेबल हुई बेहोश। शहर के बस स्टैंड में ड्यूटी कर रही महिला कांस्टेबल बेहोश हो गई, जिसके बाद अन्य पुलिसकर्मी के द्वारा उन्हें पानी देकर होश मिलाया गया। बताया गया कि तंत्र की कड़ी धूप की केंद्र वजह से की मनवादी मोदी महिला सरकार कांस्टेबल चुनाव आयोग के माध्यम से जनतंत्र पर हमला किया है और संविधान 326 का उल्लंघन किया है। बड़ी साजिश के तहत बिहार में एनआरसी लागू करने की बात कर रहा है। बिहार में वो लगभग 3 करोड़ लोग जो अनपढ़ हैं, जो प्रवासी हैं, जो दलित हैं, जो अति पिछड़ा है, जो महिला है, जो अकलियत है, जिनके पास कोई कागजात नहीं है, दस्तावेज नहीं है, उन तमाम लोगों को ये वोट देने के अधिकार से वंचित करेंगे। ये महाराष्ट्र और दिल्ली की तरह हमारे बिहार में वोट का अपहरण करना चाहते हैं। इसलिए हमारा इंडिया गठबंधन तुगलकी फरमान का मुखालफत करता है। आज पूरा देश में मजदूर आंदोलन चल रहा है, आम हड़ताल है। आज बिजली, संचार, बैंक, डाक ये सारे बंद हैं और बिहार का चप्पा चप्पा बंद है। आप देख रहे हैं कि बिहार में लाखों लोग सड़क पर हैं। ये अभूतपूर्व बिहार बंद इसलिए है कि आम आवाम को पता चल गया है कि ये सरकार हमारे अधिकार को छीनना चाह रही है। इसलिए हम कहना चाहते हैं, एक तरफ आप कह रहे हैं बिहार बंद है और 10 बज रहा है और कई दुकानें जो है शहर में अभी तक खुली हुई है, इस विषय में क्या कहना चाहेंगे? देखिए मेडिकल नहीं, आम दुकान भी खुली हुई है। मेडिकल खुली रह सकती है, छोटी मोटी दुकानें बीच बीच में अगर कोई खोल दिया हो तो मैं नहीं कर सकता हूँ, लेकिन ये अभूतपूर्व बंद है। आप देख लीजिए, कोई भी बड़ी दुकानें बंद नहीं है, छोटी दुकानें खुली नहीं है, छोटी दुकानें भी खुली नहीं है। कोई संजोग से गली में कोई खोल दिया तो हम आतंकवादी नहीं है ना, हम आतंकवादी नहीं। जब आप समर्थन कर रहे हैं कि आज पूरा बिहार बंद है, चक्का जाम है, और दूसरी तरफ जो है जो दुकानें वगैरह है, जो प्रतिष्ठान है वो खुली हुई है, बड़ी बड़ी प्रतिष्ठान भी खुली हुई है। खुला हुआ है तो वो संघ परिवार का व्यक्ति होगा, वो बीजेपी का समर्थक होगा। हो सकता है कोई चोरे छिपे खोल दिया हो, वो बीजेपी का समर्थक होगा, वो नरेंद्र मोदी का परम शिष्य होगा, भक्त होगा। भक्तों की कमी नहीं है देश में, लेकिन नरेंद्र मोदी की राजनीति नहीं चलेगी। लोकतंत्र पर हमला स्वीकार नहीं करेंगे और इस तुगलकी फरमान को वापस लेना होगा। पहले बिहार के तमाम जो इंडिया गठबंधन के साथी हैं, जिन्होंने आज पूर्ण रूपेण चक्का जाम करने का काम किया और सफल बंदी को सफल बनाने का काम किया, मैं उनको धन्यवाद देना चाहता हूँ। और मैं बताना चाहता हूँ कि यह जो सरकार है, यह जो निकम्मी सरकार है, जिन्होंने यह फरमान जो जारी किए हैं कि आज चुनाव के तत्क्षण पहले आप लोग को मालूम होना चाहिए कि यह देश में एक तरह से तानाशाह सरकार स्थापित हो चुकी है, जिन्होंने आज चुनाव में वह जान रहे हैं कि तेजस्वी यादव जी मुख्यमंत्री बनने के लिए जा रहे हैं, इंडिया गठबंधन की बड़ी जीत होने जा रही है, तो यह सरकार बौखला करके नया संशोधन बिल लागू कर दिए है। और आपको मालूम होना चाहिए कि हमारा जो क्षेत्र है, यह जो कोसी सीमांचल का क्षेत्र है, यह बाढ़ पीड़ित इलाका है और यहाँ पे बहुत सारे घर ऐसे हैं कि बाढ़ आने की वजह से उनकी कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं बची है, बिल्कुल रूप से पानी में बह चुका है। आप बताइए कि जिनके पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है, जो यहाँ के नागरिक हैं, जिनके पास आधार कार्ड है, आप लोकसभा चुनाव उनको आधार कार्ड पे करवा लिए। आज जब तेजस्वी जी मुख्यमंत्री बनने के लिए जा रहे हैं, जो उनका वोट बैंक है, जो झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोग हैं, जो कस्बे में रहने वाले लोग हैं, उनको वंचित करने के लिए जो मजदूर तबके के लोग हैं, जो आज अपनी मजदूरी के वजह से अदर स्टेट में काम कर रहे हैं, उन लोगों को सोची समझी साजिश के तहत वोटर लिस्ट से नाम हटवाने का काम कर रहे हैं। और जब तक यह बिल वापस नहीं ले लेती है सरकार, यह शुरुआत है और ऐसी उग्र आंदोलन होगी पूरे बिहार में कि सरकार को इस्तीफा देना पड़ेगा और यह संशोधन बिल वापस लेना। किन किन राजनीतिक पार्टियों का जो है सपोर्ट मिल रहा है आप लोगों को? देखिए, इंडिया गठबंधन में हमारी जितनी भी पार्टी है, सभी लोग आज एक साथ हैं। सड़क से लेकर के रेलवे और हर एक जगह आप देखिए कि कॉलेज चौक पे एक परिंदा भी पास नहीं कर रहा है। यह मधेपुरा की स्थिति है तो पूरे बिहार में क्या होंगे। आज सड़क पे तेजस्वी यादव जी घूम रहे हैं, राहुल गांधी जी आए हुए हैं,
पूरे देश के नेता आज बिहार में बंद करने का काम किया है। और इससे निश्चित रूप से जब विपक्ष आवाज़ उठाती है, तेजस्वी यादव का मतलब होता है युवा आइकॉन, और जब युवा जगता है तो पूरे देश का तस्वीर और तकदीर बदलता है। आपको बता देना चाहते हैं कि तेजस्वी जी की सरकार को रोकने वाले इस देश में कोई नए नेता पैदा लिया है। अगर यह संशोधन बिल वापस नहीं लेता है तो बहुत बड़ा उग्र आंदोलन इस बिहार में छिड़ेगा। सड़क जाम है क्या? ऐसे में आपातकालीन सेवाओं को जो है दिया जा रहा है? आपातकालीन सेवा के लिए हम लोग जो एम्बुलेंस की व्यवस्था है उन लोगों को हम लोग पास करवाते हैं और किसी ढंग की कोई असुविधा नहीं होती है। शांतिपूर्ण हम लोग पूरे संविधान को मानने वाले लोग हैं और संवैधानिक तौर तरीके से हम लोग आज पीजी का एग्जाम चल रहा है, ऐसे में नहीं, एग्जाम कैंसिल हो गया। आपको मालूम होना चाहिए कि विश्वविद्यालय ने कल ही नोटिफिकेशन कर दिया है कि जो भी एग्जाम है उनको कैंसिल कर दिया, आज के लिए स्थगित किया, आज के लिए स्थगित कर दिया यार। नेक्स्ट किसी भी तरह का एग्जाम है, आगे बच्चे जा रहे हैं तो क्या उन्हें जाने दिया अगर जाए? कोई एग्जाम है तो उनका एडमिट कार्ड देख करके हम लोग पहले हमारी मोदी सरकार नोटबंदी की, अब वोटबंदी कर रही है और आधार कार्ड को बेस मान के जब पिछला चुनाव में मोदी जी ने जीता, अब जो है उसी को वोटर लिस्ट को नकारा जा रहा है। तो ये सीधा सीधा और हिटलरशाही फरमान जारी कर रहे हैं कि हम इस देश में जो चाहेंगे वो कर सकते हैं और गरीब मजदूर, बेरोजगार, किसान, इन लोगों का कोई महत्व नहीं है। और इसलिए हम लोग चक्का जाम कर रहे हैं कि ये फरमान गलत जारी किया है हमारे देश में। महागठबंधन के हमारे साथी इस निर्णय पर पहुंचे हैं जो हम ये सरकार के तानाशाही रवैया के विरुद्ध वो जो सरकारी संस्थान है उसको अपने बलबूते पर अपने कब्जे में लेकर ये गरीब, दलित, पिछड़े, शोषितों की जो आवाज़ को दबाना चाहते हैं, इसके लिए हम लोग इनका विरोध करने रोड पर उतर गए हैं। ये हमारी अधिकार, संवैधानिक अधिकार है। इसको कुचलने के लिए जब जब देश में ऐसा हुआ है, मधेपुरा की धरती जब जब अंगड़ाई ली है तो देश की तस्वीर और तकदीर बदली है। इस बात को आप नोट कर लीजिए। इसीलिए मैं उस तानाशाह सरकार से कहना चाहता हूं जो यह जो आप तानाशाही रवैया अपना रहे हैं, दलित, पिछड़ों, शोषितों की जो आवाज को वोट, जो हमारे संविधान में हमको वोट का अधिकार मिला था, उसको भी आपने छीनने, कुचलने का काम कर रहे हैं। ये नहीं चलने देंगे, चाहे इसके लिए मेरे खून भी बहे तो हम लोग सारे आदमी खून बहाने के लिए तैयार हैं। मेरा कानून में जो सिस्टम है 2023 के, मेरा नाम धीरेन्द्र धीरज है। की ओर से बिहार प्रदेश के पूरे प्रदेश में चक्का जाम है और ऐतिहासिक जाम है। और यह जाम इसलिए किया गया है, गरीबों की हक, अधिकार, राशन कार्ड से वंचित होना, चाहे आज वह यहाँ के खासकर कोसी इलाके के लोग जो हैं वह गरीब गुरबा हैं और वह शोषित और पीड़ित है, जो अभी प्लान करके बाहर अभी रोजगार में रुपाई की टाइम है और यहाँ के मजदूर लोग अधिकांश बाहर हैं। दलित, शोषित, पीड़ित जो छोटे तबके के लोग हैं वह अभी जो चुनाव आयोग द्वारा साजिश के तहत और बीजेपी की उच्च स्तरीय साजिश के तहत जो अभी वोटबंदी का काम कर रहा है और पुनरीक्षण का काम चला रहा है, इसमें दलित, शोषित और मजदूर क्लास के लोग प्लान किए हुए हैं, वे अपने मतदाता सूची में नाम जोड़ाने से वंचित हो रहे हैं। और आने वाले दिन में ऐसा होगा उन्हें राशन कार्ड से भी वंचित होना पड़ेगा, उन्हें जो अनाज मिल रहा है उससे वंचित होना पड़ेगा। इसलिए राष्ट्रीय जनता दल ने और खास करके यूपीए का इंडिया गठबंधन ने यह आह्वान किया है कि अल्प समय में पुनरीक्षण की सीमा निर्धारित नहीं करनी चाहिए। इसके लिए बिहार की आगामी चुनाव है और यहाँ की जदयू की सरकार, एनडीए की सरकार को यह डर है आने वाले चुनाव में तेजस्वी यादव भारी मतों से बिहार के मुख्यमंत्री होंगे और इसलिए डर के हमारे वह पुनरीक्षण करके लोगों को अपने मताधिकार से वंचित करना चाहते हैं और इससे यहाँ के लोग अपने अधिकार से वंचित होंगे। तरह मधेपुरा बंद है और बिहार भी पूरी तरह बंद है। हम लोग वोटबंदी और एनडीए के घटक दल चुनाव आयोग का जो ये तुगलकी फरमान है उसके विरोध में हम लोग पूरी तरह बिहार को बंद किए हुए हैं और उसी कड़ी में मधेपुरा भी पूरी तरह बंद है। और जब तक वो अपना फरमान वापस नहीं लेता है, पूरे विपक्ष एक साथ सड़क से लेकर सदन तक इसका विरोध करेगा। जय पप्पू तय पप्पू।